गोलू को एक दिन अचानक जोर जोर से हिचकी आने लगी। मम्मी, पापा, बहन, पिंकी सब सरप्राइज होकर उसे देखने लगे। पिंकी ने सोचा डराने से हिचकी बंद हो जाती है। उसने भो किया। हिचकी तो बंद नहीं हुई, पर गोलू हंसने लगा। पापा ने कहा नींबू चाट लो, उससे हिचकी बंद हो जाएगी। उसने नींबू चाटा और अजीब अजीब सा मुंह बनाने लगा, पर हिचकी बंद नहीं हुई। उसका मुंह देखकर सब लोग हंस पड़े। मम्मी ने कहा 4 बार उल्टा कूदो, शायद उससे हिचकी बंद हो जाए। गोलू ने कोशिश की, पर वो धड़ाम गिर पड़ा, पर हिचकी नहीं बंद हुई। दादी ने हंसकर पूछा, गोलू पानी पिया? गोलू ने कहा अरे नहीं। जैसे ही उसने पानी पिया, उसकी हिचकी तुरंत बंद हो गई। और गोलू ने शर्माते हुए कहा, अगली बार हिचकी है तो सबसे पहले पानी पीऊंगा। और सब हंस पड़े।